गाइस फेसबुक की तरफ से बहुत ही कमाल का एक अपडेट आया है। अगर आप फेसबुक की मैसेंजर एप्लीकेशन को यूज करते हो मैसेज करने के लिए तो डेफिनेटली आपको ये अपडेट बहुत ही अच्छा लगेगा। अब जब भी मैसेंजर में कोई भी इमोजी को सेंड करते हो तो नॉर्मल सा एक इमेज जाता है, लेकिन अभी गाइस आप साउंड इमोजी को सेंड कर सकते हो। मतलब आप जब भी कोई इमोजी को सेंड करोगे तब उसके साथ एक साउंड क्लिप भी जाएगा। आपको एक बार मैं करके दिखाता हूँ। आपको सबसे पहले जाना है आपकी इमोजी सेक्शन पे, वहां पे आपको एक साउंड क्लिप देखने मिलेगा जहां पे आप देख सकते हो बहुत सारी यहाँ पे इमोजीज है। अगर आप इसमें क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऐसा साउंड सुनाई देगा जिसको आप सेंड कर सकते हो किसी को भी। तो आपको ये अपडेट मिला है कि नहीं, आप मुझे जरूर नीचे कमेंट करके बताना। अगर आपको नहीं मिला है तो आप अपने मैसेंजर एप्लीकेशन को एक बार अपडेट कर लो, उसके बाद आपको मिल जाएगा। और ऐसे ही टेक्नोलॉजी के रिलेटेड अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो।